और कौन सा एरिया है? उन्होंने ये पूरा एरिया मुझे लग रहा है ना कवर करना पड़ेगा। इसका एंट्री पॉइंट कहाँ है? देखेंगे ये ये तो आई थिंक पूरा का पूरा चेंज करना पड़ेगा। और पूरा इन्होंने फाड़ा हुआ है नेट यहाँ से लेके यहाँ तक, तो ये प्रोबेबली पूरा चेंज करना पड़ सकता है।